हेलो गाइस, वेलकम टू अ क्रेजी फूड किचन। तो आज हमारे माह रमज़ान का चौथा दिन स्टार्ट हो गया है। तो देखिए आज हम अपने घर में इफ्तार में क्या बनाते हैं। तो सबसे पहले हम 1 कप चना काला ले लेंगे, जिसको रात में भिगो देंगे। फिर उसे कुकर में नमक डालकर पानी डालकर बॉयल कर लेंगे। उसके बाद हम एक कढ़ाई में ऑयल गरम करेंगे, उसमें कटी हुई 1 कप प्याज डालेंगे। उसके बाद हम 3 से 4 हरी मिर्च को ऐड करेंगे। फिर हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। फिर इसके बाद हम अपने काले चने जो बॉईल किए थे उसको डालेंगे। फिर इसमें हम कुछ बेसिक से मसाले ऐड करेंगे। 1 टमाटर कट करके डालेंगे, अदरक लहसुन का पेस्ट 1 चम्मच ऐड करेंगे। उसके बाद हम इसमें मिर्ची पाउडर 1 चम्मच, नमक पाउडर, हल्दी पाउडर और थोड़े से गरम मसाले डालकर इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। फिर इसके लिड को हम कवर कर देंगे ताकि इसका जितना पानी हो वो ड्राई हो जाए, मीडियम टू हाई फ्लेम पर। फिर इसकी लिड ओपन करके इसको अच्छे से चला कर जब तक ऑयल सेपरेट ना हो जाए हम इसका पानी ड्राई कर लेंगे। फिर धनिया पत्ती से गार्निश कर देंगे। यकीन मानिए ये हमारे चने बहुत टेस्टी बनते हैं। फिर हमने 1 कप मैदा ले लिया है, उसमें हमने क्या बोलते हैं ऑयल डालकर इसे अच्छे से मॉइन बना लिया है। फिर 1 कप इसमें हमने चीनी को ऐड कर लिया है। अच्छे से मसलने के बाद इसमें थोड़ी थोड़ी मात्रा में दूध डालकर इसका एक अच्छा सा सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। फिर इसे हम रेस्ट के लिए रख देंगे। इसके बाद इस डो की लोई को हम तैयार कर करके छोटा बड़ा बड़ा बेल कर आप किसी भी कुकी कटर के से या ग्लास से इसको गोला जैसा शेप आपको दे पसंद हो उस तरह का शेप आप दे दीजिए। यकीन मानिए हमने तो खस्ते का शेप दिया है जो गोला गोला बनता है। फिर हम कढ़ाई में ऑयल अपना गरम करेंगे। गरम करने के बाद एक एक करके हम सारी टिकिया को अपना अलट पलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक हम अपना फ्राई कर लेंगे। यकीन मानिए ये खस्ता बहुत ही टेस्टी बनता है। जितना शुगर आपको चाहिए उतना ही ऐड करें। लाइट शुगर डालें, जिसको ज़्यादा पसंद है वो ज़्यादा शुगर डालें। फिर उसके बाद हम 1 कप बेसन ले लेंगे। उसमें हम अपने 2 से 3 प्याज कट करके डाल देंगे, 3 से 4 हरी मिर्च कट कट के डाल देंगे, 1 टीस्पून जीरा पाउडर, 1 टीस्पून हल्दी पाउडर और 1 टीस्पून सॉल्ट और धनिया पत्ती डालकर इसको एक पकौड़े का बैटर तैयार कर लेंगे। रमज़ान में पकौड़ों की तो अलग ही बात होती है, जैसा कि आप जानते ही हैं। फिर हम अपना ऑयल गरम करेंगे और उसमें एक एक कर कर अपने सारे पकौड़े को मीडियम टू लो फ्राई पर फ्राई कर लेंगे। ये पकौड़े प्याज के बहुत ही टेस्टी बनते हैं। आपको जिस तरीके का पकौड़े बनाना हो आप बना सकते हैं। हमारे रमज़ान में प्याज के पकौड़े डेली बनते हैं क्योंकि हमारे बच्चों को और हमारे घर वालों को ये प्याज के पकौड़े बहुत ही लजीज और बहुत ही अच्छे लगते हैं। और इफ्तार के प्लेटर में प्याज के पकौड़े ना हो तो फिर वो अधूरा सा ही लगता है। इससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक करें और फॉलो करें ताकि आपको रोज़ डेली नई नई वीडियोस रमज़ान की मिलती रहें कि हमारे घर में डेली डेली इफ्तार में क्या क्या बनता है। फिर हम डेली की तरह अपने चुर्री पापड़ जैसा कि आप जानते हैं उसे एक एक करके फ्राई कर लेंगे जो कोई आपको पसंद। उसके बाद हम अपने दस्तरखान पर इस सब आइटम को लगा देंगे। शुक्रिया गाइस। चलिए अब हम कल मिलते हैं कि कल हम अपनी इफ्तार में आपको कौन सी रेसिपी शेयर करेंगे। बाय।